हेलो दोस्तों, आज मेरा मोबाइल डिलीवरी हो चुका है। फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे और आज पहुंच चुका है, जो कि आपको दिखा रहे हैं। ये realme का नार्जो 20A है, मॉडल का है। तो इसमें बहुत ही अच्छा है। लगभग मेरा 8,500 पड़ा। फ्लिपकार्ट से ऑफ़र चल रहा था, तो आपको दिखाते हैं। देखिए ये डब्बा realme देख सकते हैं आप। बैटरी से realme नार्जो 20A बहुत ही अच्छा से पैकिंग दिया है, ताकि मोबाइल में कोई खरोच ना आए। तब देखिए धीरे धीरे खोल रहे हैं। तो देखिए ऊपर में इस बॉक्स में वारंटी कार्ड दिया हुआ है, जो कि पीछे में देखिए एक पिन दे दिया है, जो कि आपको जो सिम और SD कार्ड रहता है उसको आप चेंज कर सकते हैं पिन से। अब ये रहा आपका realme नार्जो 20A का मोबाइल। ये चार्जिंग दे दिया है, और चार्जिंग के वो देख सकते हैं जूम करके। realme लिखा हुआ है, और क्या क्या कितना एम्पियर का है सब लिखा हुआ है। ये डाटा को नीचे रख दिए हैं, वो ठीक है। इसके बाद अंदर में कुछ नहीं दिया हुआ है, और यही रहा मोबाइल। पॉलीथीन में थोड़ा ज़्यादा ही चिपक गया है, तो उसको अच्छे से न्यू पैकिंग थोड़ा देखिए नार्जो को जिस टाइप का आगे में डिस्प्ले में दिख रहा है, सब उसी तरह ये दिख रहा है। डिस्प्ले भी अच्छा थोड़ा ऑन करते हैं। ये बैक साइड में इस तरह दिख रहा है। ये वाला realme का मोबाइल देख सकते हो। ओपन करते हैं, सिलिकॉन जब होता है साइड से इसी तरह दिख रहा है नार्जो का 20A मोबाइल देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, QR कोड से दिया हुआ है। ऐसे ख़राब है तो डेस्कटॉप में ना डालें। लैंग्वेज सेटिंग करना है तो सभी ऑप्शन को अलाउ कर देना है, ताकि मोबाइल ऑन हो सके। इसी के साथ में वाईफाई को एक्सेस सब अलाउ करते हैं। गूगल में भी सब को अलाउ करना पड़ रहा है, ताकि इसीलिए मोबाइल आपको चले। अगर लॉक में भी आप बाद में पैटर्न लगा सकते हैं, जरूर नहीं इसको नोट कर दें। इम्पोर्टेंट डेट दे सकते हैं जब आप ऑन करते हैं इसे। इस मोबाइल में बैटरी तो आप डिस्प्ले में देख रहे हैं कि बैटरी 5000 mAh का है, जो कि 40 देर तक ये अगर आप ऐसे ही रह सकता है बैटरी। और ये चार्जिंग मोबाइल से भी अगर चार्ज निकालना चाहते हैं, रिवर्स करना चाहते हैं, तो उसमें भी रिवर्स हो सकता है। उसके बाद आपका कैमरा 12 MP का दिया हुआ है, ट्रिपल कैमरा है। उसके साथ आप फिंगर से कर सकता है। उसका सिम 2 दे सकते हैं, SD कार्ड दे सकते हैं। 256 GB का यूज कर सकते हैं, और 16.5 सेंटीमीटर का ये लंबाई है डिस्प्ले का। स्क्रीनशॉट भी है, देख सकते हैं। सेल्फी कैमरे के लिए 8 MP का दिया हुआ है। बैक साइड का कैमरा है, देख रहे हैं कितना क्लियर है, बहुत ही अच्छा है। इसको भी अलाउ करना चाहिए, ताकि गैलरी में लगे। कितना जूम होने के बाद भी फ़ोटो फट नहीं रहा है चार्जर का, आप देख ही सकते हैं। अब हम लेते हैं फ्रंट का, जो कि फ्रंट का सेटिंग करते हैं। देख सकते हैं मेरे साथ विशाल पटेल है। थोड़ा लाइट के कम के बावजूद हो गया, तो आप देख सकते हैं ये फ़ोटो कितना सुंदर है। कोई फटा नहीं, लेकिन लाइट के कम होने का फ़ोटो थोड़ा काला हो चुका है। बहुत अच्छा फीचर है इसमें। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह वीडियो लाते रहें।